हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल SKJ ट्रिक्स। आज हम आपके लिए लाए हैं एग्ज़ाम्स में पूछे जाने वाले टॉप 30 क्वेश्चंस जो काफ़ी एग्ज़ाम्स में रिपीट होते हैं और आपके लिए बहुत हेल्पफुल होंगे। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमसे जुड़े रहिए। हम आपको बता दें कि आगे के जो हमारे टॉपिक होंगे जिन पे हम क्वेश्चन लेके आएंगे वो कुछ इस तरह होंगे: रेस्पिरेटरी सिस्टम, सर्कुलेटरी सिस्टम, एक्सक्रीटरी, मोमेंट्स एंड लोकोमोशन, नर्वस, एंडोक्राइन सिस्टम। आज का टॉपिक हमारा है डाइजेस्टिव सिस्टम। तो चलिए शुरू करते हैं। ये डाइजेस्टिव सिस्टम से रिलेटेड एक चार्ट है, इसको ज़रूर पढ़िएगा एक बार। आपका पहला क्वेश्चन है, मानव का दंत सूत्र क्या है? ऑप्शंस हैं 2102, 2122, 2123 या फिर 2133। इसका सही आंसर है सी, 2123। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव में कुल कितने प्रकार के दांत पाए जाते हैं? ऑप्शंस हैं 1, 2, 3 या फिर 4। सही आंसर है डी, 4 प्रकार के। इंसिजर्स, केनाइन्स, प्रीमोलर्स एंड मोलर्स, ये 4 प्रकार के दांत हम में पाए जाते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर का सबसे कठोर भाग है? हड्डी, इनेमल, दांत या फिर कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है इनेमल, जो दांत की ऊपरी सतह में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस भाग में पाचन और श्वसन पाइप एक दूसरे को काटते हैं? ऑप्शंस हैं ग्रसनली, गला, घर्षणी, स्वरयंत्र। सही ऑप्शन है घर्षणी यानी फेरेंक्स। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, पित्त, बाइल जमा होता है पित्ताशय में, ग्रहणी में, यकृत में या फिर प्लीहा में। इसका सही आंसर है पित्ताशय में यानी कि गॉल ब्लैडर में। क्वेश्चन है, पेप्सिन बदल देता है स्टार्च को शर्करा में, प्रोटीन को पॉलीपेप्टाइड में, प्रोटीन को अमीनो अम्ल में, वसा को वसा अम्ल में। तो इसका सही ऑप्शन है प्रोटीन को पॉलीपेप्टाइड में। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से वह अंग कौन सा है जो मानव शरीर में ग्लाइकोजन के रूप में कार्बोहाइड्रेट को जमा करता है? ऑप्शंस हैं आंत, अमाशय, अग्नाशय, यकृत। सही आंसर है डी, यकृत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाचन क्रिया में प्रोटीन निम्नलिखित में से किस पदार्थ में बदल जाते हैं? ऑप्शंस हैं वसा में, ग्लूकोज में, अमीनो अम्ल में, शर्करा में। सही आंसर है सी, अमीनो अम्ल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लार किसके पाचन में सहायक होती है? हमारे ऑप्शंस हैं ए प्रोटीन, बी स्टार्च, सी फाइबर या फिर डी वसा। इसका सही आंसर है स्टार्च। लार स्टार्च के पाचन में सहायक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? रेनिन, टाइलिन, टेनिन या फिर रेजिन। इसका सही आंसर है बी, टाइलिन एंजाइम पाया जाता है लार में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर के किस अंग में प्रोटीन का पाचन शुरू होता है? ऑप्शंस हैं ए अग्नाशय में, बी छोटी आंत, सी पेट या फिर डी बड़ी आंत। सही आंसर है सी, पेट। पेट से प्रोटीन का पाचन शुरू होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भोजन का पूर्ण पाचन होता है पेट में, छोटी आंत में, अग्नाशय में या फिर बड़ी आंत में? तो भोजन का पूर्ण पाचन छोटी आंत में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अस्थियों और दांतों में मौजूद रासायनिक द्रव्य है? कैल्शियम फॉस्फेट, कैल्शियम क्लोराइड, कैल्शियम सल्फेट या फिर कैल्शियम बोरेट। सही आंसर है कैल्शियम फॉस्फेट, जो कि अस्थियों और दांतों में पाया जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत 2 बार विकसित होते हैं? ऑप्शंस हैं ए 4, बी 12 या फिर सी 20 या डी 28। 20 दांत ऐसे होते हैं जो मनुष्य के जीवन काल में 2 बार विकसित होते हैं। ऑप्शन सी। निम्नलिखित में से कौन सा लार सलाइवा का लाभ नहीं है? यह निगलने में मदद करती है, यह शरीर में आरबीसी की वृद्धि करती है, यह मुख तथा दांतों को साफ रखती है। ऑप्शन बी गलत है, यह शरीर में आरबीसी की वृद्धि नहीं करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल अमाशय रस में रहता है? ऑप्शंस हैं हाइड्रोक्लोरिक, नाइट्रिक, सल्फ्यूरिक या फिर एस्कॉर्बिक। सही आंसर है ए, हाइड्रोक्लोरिक एसिड अमाशय रस में रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूध को दही में संकदित करने वाला एंजाइम है?
ऑप्शंस हैं रेनिन, पेप्सिन, रेजिन या फिर सिट्रेट। सही आंसर है ए रेनिन, जो कि दूध को दही में बदल देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दूध में कौन सा प्रोटीन और शर्करा युग्म होता है। ऑप्शंस हैं कैसीन और सुक्रोज, कैसीन और लैक्टोज, फेरेटिन और माल्टोज, एल्ब्यूमिन और ग्लूकोज। ऑप्शन बी सही है, कैसीन और लैक्टोज। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है एंजाइम के प्रोटीन भाग को क्या कहते हैं। ऑप्शंस हैं आइसो एंजाइम, होलो एंजाइम, एपो एंजाइम, उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर है सी एपो एंजाइम। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है पेट में भोजन को पचाने के लिए निम्न में से किसकी खास आवश्यकता होती है। ऑप्शंस हैं हवा, पानी, एंजाइम और खनिज। सही आंसर है सी एंजाइम, जिसकी आवश्यकता होती है पेट में भोजन को पचाने के लिए। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है मछली एक प्रथम श्रेणी का प्रोटीन है क्योंकि उसमें होते हैं आवश्यक अमीनो अम्ल, अनावश्यक अमीनो अम्ल, सभी आवश्यक आवासीय अम्ल, कोई अमीनो अम्ल नहीं। ऑप्शन ए सही है, आवश्यक अमीनो अम्ल। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है मानव शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है। ऑप्शंस हैं ए लीवर, बी थायराइड, सी पीयूष, डी लार ग्रंथि। आंसर लीवर सही है, ए ऑप्शन, जो कि सबसे बड़ी ग्रंथि होती है मानव शरीर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा एक किसी भी पाचक एंजाइम का स्त्रावण नहीं करता है। ऑप्शन है तिल्ली, बी लार ग्रंथि, सी अग्नाशय, डी यकृत। यकृत सही आंसर है, जो किसी भी पाचक एंजाइम का स्त्रावण नहीं करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा अंग ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में बदलता है और रक्त को शुद्ध करता है। ऑप्शंस हैं यकृत, गुर्दा, फेफड़े, तिल्ली। ए ऑप्शन सही है, यकृत, जो ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में बदलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्तनधारी इसमें से किस में यूरिया बनाते हैं। ऑप्शंस हैं यकृत, गुर्दे, प्लीहा, मूत्राशय थैली। ऑप्शन ए यकृत सही है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है हिपेटाइटिस मानव शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है। ऑप्शंस हैं तिल्ली, बी अग्नाशय, सी यकृत, डी छोटी आंत। ऑप्शन सी सही है, यकृत। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है पीलिया रोग किसके संक्रमण से होता है। ऑप्शंस हैं ए मस्तिष्क, बी यकृत, सी गुर्दा, डी प्लीहा। ऑप्शन बी सही है, यकृत। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि इंसुलिन बनाती है। ऑप्शंस हैं तिल्ली, बी यकृत, सी अग्नाशय, डी पीयूष ग्रंथि। ऑप्शन सी अग्नाशय, पेनक्रियाज सही आंसर है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कौन सा हार्मोन रक्त में शर्करा की मात्रा नियंत्रित करता है। ऑप्शंस हैं ग्लूकोजन, थायरोक्सिन, ऑक्सीटोसिन, डी इंसुलिन। ऑप्शन डी इंसुलिन सही है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से किन कोशिकाओं से इंसुलिन का रिसाव होता है। ऑप्शंस हैं ए अल्फा कोशिकाएं, बी बीटा कोशिकाएं, सी गामा कोशिकाएं, डी तंत्रिका कोशिकाएं। ऑप्शन बी बीटा कोशिकाएं सही है। थैंक यू फॉर वॉचिंग आवर वीडियो। अगर आपका कोई भी सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नेक्स्ट वीडियो के लिए बेल आइकन को ज़रूर दबाइए। थैंक यू सो मच।